नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है। दोस्तों देख सकते हैं, अभी आप देख सकते हैं अपने पीछे कितना सारा भीड़ है। भाई साहब, ये भीड़ क्यों है पता है? ये सभी लोग जो अपने लखनऊ को चिड़ियाघर घूमने के लिए आए हैं। तो देख सकते हैं यहाँ से लिखा हुआ प्यारा प्यारा आई लव जू। तो आज की इस वीडियो में हम लोग पूरा लखनऊ का जू जो है घूमने वाले हैं। आपको यहाँ पर टिकट प्राइस क्या होने वाला है और आपको यहाँ पर पार्किंग की व्यवस्था कैसी मिलती है और कैसे आप पूरा जू घूम सकते हैं, सारी जानकारी हम आपके साथ इस वीडियो में साझा करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये आप लोग देखते हैं सामने ही चिड़ियाघर और ये रास्ता जाता है लोहिया पथ, यानी कि लोहिया पथ से हम लोग आ सकते हैं और ये रास्ता आता है हजरतगंज साइड से। तो हम लोग इस रास्ते से दैनिक जागरण चौराहा होते हुए आ सकते हैं और ये मुख्य द्वार है जहाँ से हम लोग एंट्री करते हैं। और गेट के जस्ट बगल में यहाँ पर जैसे यहाँ पर बना है पार्किंग एरिया, जहाँ पर अपना वाहन जो है पार्क कर सकते हैं। 4 व्हीलर 2 व्हीलर जो भी वाहन है आप यहाँ पर पार्क कर सकते हैं। मोटरसाइकिल का 24 रुपये, कार का 28 रुपये, बस का 236 रुपये किराया है। और देख सकते हैं इसका टाइमिंग क्या है। पार्किंग का समय सुबह 8:30 बजे से लेकर के शाम के 5:30 बजे तक। और यहीं पर बगल पे काउंटर बना हुआ है, देखते हैं यहाँ से हमें अपना टिकट लेना होता है, जो कि 90 रुपये पर पर्सन यहाँ पर टिकट प्राइस है। देख सकते हैं सामने यहाँ पर लिखा हुआ है टिकट दर वर्षक, यानी कि 12 वर्ष से जो ऊपर लोग हैं उनका 80 रुपये, बच्चे जो 5 से 12 वर्ष तक हैं उनके 40 रुपये, और वीडियो कैमरा शुल्क यहाँ पर 100 रुपये लिया जाएगा। यानी कि अगर आप कैमरा लेकर के जाते हैं तब आपसे चार्ज 100 रुपये लिया जाएगा। और जैसे जिस दिन क्लोजिंग रहता है यहाँ पर बताया गया है सोमवार के दिन प्राणी उद्यान यानी कि चिड़ियाघर बंद रहता है। तो भाई साहब अंदर हम लोग एंट्री कर चुके हैं। देखते हैं ऐसे आपको यहाँ पर बैंडेज मिल जाता है, यानी कि जब आप टिकट लेते हैं तो आपको टिकट दिया जाएगा और ऐसा बैंडेज दिया जाएगा जो कि आपके हाथ में बांध दिया जाता है, जिससे कि आपका टिकट हो गया है। और अब हम लोग आ चुके हैं चिड़ियाघर के अंदर। तो देखते हैं यहाँ पर बना हुआ है मैप। इस मैप में पूरा जो है चिड़ियाघर के बारे में बताया गया कि कहाँ पर क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। यहाँ पर आप देखते हैं हम लोगों ने एंट्री की है, डाली बाग गेट नंबर जो है 2 से एंट्री की है। और यहीं पर हमें टिकट काउंटर देखने मिल जाता है और यहाँ पर पूरा जो है मैप द्वारा समझाया गया कि कहाँ पर हमें क्या चीज़ देखने को मिलेगी। देख सकते हैं यहाँ से एंट्रेंस है, जैसे एंट्री करते हैं अंदर आते हैं, यहाँ पर हमें कैट, इसका पैरट, इस तरह से हमें यहाँ पर इस रास्ते से होते हुए फुट वॉक करते हुए पहुँचना है। तो चलिए अब चलते हैं, पूरा घूमते हैं चिड़ियाघर। तो भाइयों आपको चिड़ियाघर में ऐसे ट्रेन भी देखने को मिल जाती है, टॉय ट्रेन जैसे, जिसमें यहाँ पर सभी बच्चे जो है बैठे हैं, इसमें आप जो है बैठ सकते हैं। इसका प्राइस क्या होगा अभी आगे चल के आपको क्लियर कर देंगे। तो इस तरह से आप जो है इस ट्रेन में बैठकर पूरा जो है चिड़ियाघर घूम सकते हैं। तो भाई साहब जैसे हम लोग गेट से एंट्री करते हैं यहाँ पर हमें जिराफ देखने को मिलता है। जैसे सामने रहा पानी पी रहा है। भाई इंटरेस्ट पे ही देख सकते हैं यहाँ पर आई लव जो है लखनऊ जू लिखा हुआ है। तो आप लोग यहाँ पर सेल्फी वगैरह ले सकते हैं और यहीं साइड में हमें जिराफ देखने को मिलता है। तो चलिए बढ़ते हैं और आगे। ऐसे में रास्ते पर ऐसे जो है यहाँ पर डायरेक्शन देखने को मिल जाता है कि हम इस रास्ते से होते हुए जा सकते हैं और कहाँ पर हमें क्या चीज़ देखने को मिलेगी, सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर कर दी गई हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे की ओर। तो भाई साहब थोड़ा सा और आगे चलने के बाद यहाँ पर हमें ऑस्ट्रिच देखने को मिलता है। रेस्ट में सामने ये रहा। और देखते हैं भाई ठंडी का समय है तो इसके जो है काफ़ी घने बाल हैं, तो काफ़ी जो है अपने आप को बचा पाता है। देखते हैं एकदम पास आ गया इधर। दोस्तों अभी हम लोग चल रहे हैं अंदर और देखते हैं यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है। यहाँ पर हम लोग अंदर आएंगे और देखेंगे अब यहाँ पर मछलियाँ, अलग अलग प्रजाति की यहाँ पर मछली देखने को मिलती हैं। और देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पर अंधेरा है, लाइट थोड़ा सा कम है, लेकिन यहाँ पर हम लोग भाई अलग अलग जो है प्रजाति की मछलियाँ देखने को पाएंगे। भाई लाइटें भी नहीं जल रही हैं तो यहाँ पर दिखेगा भी नहीं सही से। पैरेट फिश मछली देखते हैं यहाँ पर सामने, देखते हैं पैरेट फिश मछली है। भाई लाइट वगैरह जल नहीं रहा तो थोड़ा सा क्लियर कम आ रहा है। और यहाँ पर स्कैट मछली है, आयु जो की है 2 से 8 साल। इससे यहाँ पर जो पाई जाती है इंडो पैसिफिक से जापान तक पाई जाती है। इसका साइज़ जो होता है 15 सेंटीमीटर तक होता है। और यहाँ पर मछली भाई साहब अंधेरा है तो दिख भी नहीं रही है यार, ये तो गलत बात है, लाइट वगैरह जला नहीं रखा है। एल्बिनो वॉकिंग कैट फिश, ये आप लोग देख सकते हैं।
ये है एल्बिनो कैटफिश। और आगे बढ़ते हैं टिम कोयल बार्ब। पापा लोग इसमें से एक छोटी सी मछली खरीद लेंगे। तो भाई साहब नीचे आने के बाद यहाँ पर ब्लू गौरामी देखने को मिलती है। वैसे इन मछलियों का नाम है ब्लू गौरामी। प्यारी प्यारी मछलियाँ है भाई, देख सकते हैं। और भीड़ तो आप लोग भाई देख रहे हैं कितना भीड़ है, क्योंकि आज संडे इसलिए और ज़्यादा भीड़ है। कॉमन कार्प या कोई कार्प। और लाइटें यहाँ पर जल रही हैं तो काफ़ी जो है खूबसूरत लग रही है देखने में। लाइट नहीं लगी थी ऊपर साइड तो काफ़ी जो है ख़राब लग रहा था, वहाँ पर मछलियाँ सही से दिख नहीं रही थी। और यहाँ पर मछलियाँ हैं भी, ऊपर तो कुछ कमी थी। भाई साहब यहाँ पर जैसे किसिंग गौरामी मछली है, यहाँ पर लिखा भी है कि 2 से 8 साल तक जो है जीती हैं। और आप लोग जैसे कितना छोटी छोटी हैं, तो आप लोग सोच सकते हैं ये क्या 8 साल तक जीती होंगी, आप लोग बताइए। तो दोस्तों अभी हम फायर माउथ मछली के पास आ गए हैं। इसमें ये नॉनवेज और वेज दोनों होती हैं। इनके गलफड़ों में जो है एक लाल कलर पाया जाता है, इसलिए इसे फायर माउथ कहते हैं। जैसे यहाँ पर मछलियाँ हैं भाई, बड़ी प्यारी लग रही हैं भाई, देख सकते हो। 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 12 मछलियाँ हैं भाई इसमें। भाई साहब एलिगेटर जो है मछली देखते हैं, जो कि नरभक्षी भी है, इंसानों को खा जाती है। देख सकते हो भाई कितनी भयानक लग रही है, देख सकते हो भाई, है ना, काफ़ी खतरनाक मछली है। तो इस तरह से भाई तमाम सारी मछलियाँ हमें देखने को मिलती हैं, इनकी अलग अलग प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं। तो इससे तमाम सारे यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं ऐसे ग्लास। यहाँ पर तमाम सारी है अलग अलग प्रजातियों की मछलियाँ पाई जाती हैं, जो भी विश्व भर में लगभग यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती हैं। तो अभी मिल्की कार मछली के पास आ चुके हैं, देखिए कितनी प्यारी लग रही है। भाई साहब यहीं पर हम लोग को देखने को मिलते हैं बड़े बड़े से कछुए, देखते हैं अलग अलग यहाँ पर देखने को मिलते हैं। कछुआ जो है ये कितने बड़े बड़े साइज में है भाई साहब। एक छोटा सा बच्चा है, और जैसे एक वो वहाँ पर रहा, वहाँ पर 2 है बैल, और 2 की साइड है। इस तरह से हम लोग यहाँ पर कछुए भी देखने को पाते हैं। मछली हाउस निकलने के बाद इससे यहाँ पर पैडल बोट भी देखने को मिलता है, जिसका यहाँ पर चार्ज प्रति व्यक्ति 80 रुपये ले जाता है। और इस साइड क्या है आइए देखते हैं। पहले यहाँ पर लिखा हुआ है ओवल हाउस, भाई चलते हैं ओवल हाउस। भाई साहब यहाँ तो बड़ा अंधेरा है। यहाँ पर देता है सेही, इनको लोग स्याही कहते हैं। इससे भाई साहब ये अपने जो है बच्चे लोग करते हैं, अपने जो है पंखों यानी कि जो उनके जो निकले जो पंख होते हैं उसी से जो है वार करती है और उसी से अपनी रक्षा करती है। इसलिए यहाँ पर सामने देखने में बैठे हैं। और यहाँ पर हमें उल्लू देखने में ये बैठा हुआ है, कितना जो है बड़ा सा है। ये बैठा है पुराना उल्लू, यहाँ पर सिर्फ एक ही है। वही साहब यहाँ पर हमें ना अलग अलग प्रजाति के सारे उल्लू देखने को मिल जाते हैं ओवल हाउस में। अंधेरा तो कितना है देख ही सकते हैं, इसीलिए यहाँ पर अंधेरा ही है कि ज़्यादा उजाला ना हो। देखते वो वहाँ पर बैठा हुआ है, एक वो रहा उस पर, ज़्यादा नहीं है, किसी किसी में एक ही है, किसी किसी में 2 है, बस ऐसे में देखने को मिल रहे हैं। भाई साहब देखते इसमें हमें 4 एक साथ देखने को मिल रहे हैं उल्लू, जो कि चारों जो है अपनी जो है मुँह उस साइड कर रखे हैं, पीछे साइड कोई देख ही नहीं रहा है। और जैसे भाई साहब ऐसे इनको अंदर रखा गया है। बार ने उल्लू, जैसे भाई साहब उल्लू की प्रजातियाँ इतनी भी होती हैं, बार ने उल्लू पहली बार सुना कितने सारे प्रजाति के उल्लू भी होते हैं, लेकिन हम शांत बैठा हुआ है। तो भाई इस तरह से हम लोग इसमें अंधेरे में जा करके अलग अलग प्रजाति के सभी उल्लू देखने को पाते हैं। तो आप कभी भी आते हैं चिड़ियाघर घूमने, तो अगर उल्लू देखने आपको कितनी प्रजाति के होते हैं तो यहाँ पर ओवल हाउस में आपको देखने को मिलेंगे। और ऐसे आपको जो है जगह जगह पर खाने पीने की चीज़ें मिल जाती हैं, तो आप अपना खाने पीने का देख सकते हैं। यहाँ पर आपको छोटे छोटे रेस्टोरेंट वगैरह खाने को मिल जाते हैं, जहाँ पर आप लोग खा पी भी सकते हैं। सफ़ेद बाग, लकड़बग्घा, शियार, मगरमच्छ, घड़ियाल, झूला पार्क, ये सभी चीज़ें इधर हैं। तो आप चलें और आगे। भाई साहब देखते हैं यहाँ पर स्टेट म्यूजियम लखनऊ है, यानी कि ये म्यूजियम है जहाँ पर हम लोग को पुरानी चीज़ें देखने को मिलती हैं, लेकिन अभी तो बंद है। और यहाँ पर जो टाइमिंग इसकी है एंट्री आवर्स
सुबह के 10:30 बजे से लेकर के शाम के 4 बजे तक रहता है, लेकिन अभी तो बंद है। और जैसे यहाँ पर हमें राजहंस देखने को मिल रहा है, विमान देखते हैं, ये आप सभी सामने है। तो भाई ऐसे ही चीज़ें देखते देखते हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी तो म्यूजियम बंद है। और देखते ये हैं पटरियाँ जो कि यहाँ पर चलती है टॉय ट्रेन। और देखते ऐसे यहाँ पर खड़ी हुई ट्रेन सैंपल के लिए, तो ही चलते हैं और आगे। और अब हम लोग चलेंगे बब्बर शेर, लायन और लेपर्ड, तेंदुआ देखने के लिए। तो भाई साहब अब हम आ चुके हैं रॉयल बंगाल टाइगर के पास। और देखते हैं वो रहा सामने रॉयल बंगाल टाइगर। भाई साहब एकदम खतरनाक वाला। अगर ये बाहर निकल के आ जाए ना तो ये जो भीड़ है सब खत्म हो जाए अभी। भाई साहब देखते हैं एक ये रहा और एक वो वहाँ पर रहा, देख पा रहे हैं आप लोग, चलते हुए आ रहा है, वो देख सकते हैं सामने, वहीं पर वो टहल रहा है। और एक तो यहाँ पर जैसे बैठा हुआ है। और ये चला भाई साहब, भाई साहब एकदम खतरनाक वाला लग रहा है। भाई साहब भीड़ देख ही सकते हो, ये सब बंगाल टाइगर देखने के लिए भीड़ लगी हुई है। तो ये सारा जो भीड़ आज संडे है, तो इसलिए और जो है मस्ती करने के लिए लोग आए हैं। तो भाई साहब अभी आ चुके हैं हम लोग शेर को देखने के लिए, वो सामने बैठा हुआ है। ये इधर वो वैसे भाई वो आराम फरमा रहा है। इतना सारा चिल्लाया तो जाग गया है और अब देख रहा है, थोड़ी सी अंगड़ाई ले रहा है और वो चढ़ रहा सामने, देखते हैं भाई साहब तेंदुआ। और तेंदुए को एकदम अच्छे तरीके से घेर के रखा गया है। वो रहा सामने तेंदुआ, देखते हैं भाई साहब। लेपर्ड देख रहे हो भाई साहब, एकदम खतरनाक तरीके से ये सामने आप देख पा रहे हैं भाई, लेपर्ड। भाई साहब ये है लेपर्ड की गुफा, लेकिन यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। भाई साहब ये काफ़ी अच्छी चीज़ देखने को मिली कि जब हम यहाँ पर लेपर्ड और तेंदुआ देखने आते हैं ना, तो यहाँ पर जैसे वेस्ट मटेरियल जो होता है उससे यहाँ पर शेर बना रखा है। देखने कैसे जो तारों से बनाया गया है। भाई साहब आगे से तो बड़ा खतरनाक लग रहा है, पीछे से थोड़ा सा इसका डैमेज कर रखा है हिस्सा, बड़ा भाई साहब बड़ा ही खतरनाक है। लेकिन सामने से तो काफ़ी जो है खतरनाक लगता है, पीछे से लगता है एकदम खोखला है। तो भाई साहब अभी आ चुके हैं कैट के पास। यहाँ तो दिख नहीं रहा दोस्त, और चारों तरफ से ढक रखा है इसको जालियों से। इन झाड़ियों में विलेमान हो चुकी है जंगल की कैट, जंगल कैट, फिशिंग कैट। भाई साहब कोई कैट दिख नहीं रही है, हो सकता है ठंडी का मौसम हो, ऐसे यहाँ पर जैसे बना हुआ छोटा सा, इसी के अंदर अपना जो है आराम कर रही है। इसमें भी फ़िलहाल दिख नहीं रही है। तो दोस्तों जैसे घूमते हुए हम आ चुके हैं और इससे यहाँ पर फिर से हमें टॉय ट्रेन देखने को मिली है। पहले बताया ही था आपको कि आपको रास्ते में ऐसे टॉय ट्रेन देखने को मिलेगी जो कि आपको पूरा चिड़ियाघर लगभग घुमा देती है। तो इस तरह से आप लोग इससे घूमते हुए पूरा जो है सफ़र कर सकते हैं अपना। भाई साहब जितनी भी बिल्लियाँ हैं वो हमें देखने को तो नहीं मिल रही हैं, सारी तो गायब है। वो रही भाई साहब, यहाँ पर देखने को मिली तेंदुआ बिल्ली तो तगड़ी से। भाई साहब भाई साहब ये है हीरामन तोता, देख सकते हैं। तो आप लोग देखते हैं हीरामन तोता, जिस जिसने भाई नहीं देखा है देख सकता है, वो देखते हैं ऊपर बैठा हुआ है। और इससे इनका जो आकार होता है, नर का जो है 58 से 62 सेंटीमीटर होता है और मादा का लगभग 54 से 58 सेंटीमीटर होता है। पंखों का फैलाव 50 से 52 सेंटीमीटर का हो जाता है। यहाँ पर सारा डिटेल्स लिखा हुआ है। और यहाँ पर है मदन गौर तोता, और जैसे यहाँ पर कितने सारे हैं, ये तो तमाम सारे हमें देखने को मिलते हैं। जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14। यहाँ पर है रोज रिंग पैराकीट। तो हम लोग भाई साहब जब इधर आते हैं ना, तो हमें यहाँ पर अलग अलग प्रजाति के सारे तोते देखने को मिल जाते हैं। देख सकते हैं सामने वो बैठे हुए हैं। भाई शीशे वगैरह काफ़ी गंदे कर रखे हैं, अगर साफ़ हो तो और भी अच्छे से दिखें। और भाई साहब देखते हैं जैसे मोर रहती है वैसे इसके पंख हैं। बताओ भाई कौन कौन जानता है इस पक्षी का नाम? यहाँ पर मेंशन भी नहीं है कि कौन सा पक्षी है, हमें तो खुद ही नहीं पता। भाई साहब काकाटील नामक पक्षी देखा किसी ने? ये देखो कितना प्यारा लग रहा है, ये बैठा है काकाटील।
तो भाई साहब इस तरह से हम लोग चिड़ियाघर पहुँचे, अलग अलग वैरायटी के सारी पक्षियों को देखने को पाते हैं। तो इस तरह से भाई साहब लगातार हम लोग बढ़ रहे हैं आगे। और ये देख सकते हैं यहाँ पर कितना बड़ा पक्षी है। बताओ भाई इस पक्षी को क्या कहते हैं। ये तो तोता जैसा लग रहा है पर इसका कलर थोड़ा सा भाई अलग ही जो है वैरायटी में लग रहा है। स्टार कछुआ देखो तो भाई साहब, स्टार कछुआ जिसने नहीं देखा अभी तक सभी लोग भाई देख लो। ये रहा स्टार कछुआ, हल्का सा धीरे मटकते हुए चल रहा है भाई। और ये तो पानी के बाहर है, यहाँ पर पानी भी नहीं है। अभी हम लोगों ने जो पहले देखा था कछुआ वो पानी में रहते थे। यहीं पर भाई हमें तितली पार्क देखने को मिलता है, जिसका जो प्राइस है टिकट का 20 रुपये प्रति व्यक्ति यहाँ पर लिया जाता है। टिकट लेने के बाद हम लोग यहाँ पर बटरफ्लाई जो है तितली पार्क जाएंगे, जहाँ पर अलग अलग वैरायटी की तितलियाँ हमें देखने को मिलती हैं। भाई साहब अभी हम आ चुके हैं सफ़ेद डव देखने के लिए। तो इसमें वो सामने रहा सफ़ेद तो देख पा रहे आप लोग, सफ़ेद डव। जैसे वहाँ पर जो है सुराही के पास बैठे हैं, खड़े के पास तमाम सारे हैं। तो वही सब ऐसे ही तमाम सारे पक्षी देखने को मिलते हैं। पूरा जो है लाइन से ही पक्षियों का जो है प्रजाति अलग अलग देखने को मिलती है। भाई साहब सफ़ेद मोर जैसे सामने वो रहा। तो आप में से कौन कौन देखा भाई सफ़ेद मोर, बताओ कभी। भाई साहब देखते सामने यहाँ पर पीले कलर के हमें तोते भी देखने को मिलते हैं। यहाँ पर मोर है सफ़ेद कलर का और यहाँ पर पीले कलर के जो तोते भी हैं। भाई साहब यहाँ पर भारतीय बड़ी गिलहरी आ गए देखने के लिए। और आप में से जिसने नहीं देखी बड़ी सी गिलहरी देखो आप लोग, वो बैठी हुई देखो भाई साहब, देखा आपने पेड़ की डाली पर बैठी है। हॉर्नबिल, और ये रहा पक्षी हॉर्नबिल। भाई साहब एकदम खतरनाक मोटी जाली के साथ रखा गया है इसको। भाई साहब देखो कितने प्यारे प्यारे तोते यहाँ पर, जैसे आम पक जाता है ना एकदम प्यारे प्यारे लगते हैं, वैसे यहाँ पर देते हैं प्यारे प्यारे मिट्ठू। भाई साहब देखते कितने प्यारे प्यारे जो हैं पक्षी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से भाई साहब हम लोग देखते हुए जब आते हैं आगे बढ़ाते हैं, जैसे यहीं पर हमें टॉय ट्रेन मिलती है, जिसका हम लोग टिकट लेने के बाद यहीं से अपना पूरा चिड़ियाघर घूम सकते हैं। यहाँ से स्टार्ट हो चुकी है ट्रेन अब, तो अब हमें पूरा जो है चिड़ियाघर घुमाएगी। भाई साहब गेट नंबर 1 है, जब गेट नंबर 1 से एंट्री करते हैं ना तो यहाँ पर हमें सामने टॉय ट्रेन देखने को मिलती है। और यहीं पर जस्ट बगल में हमें यहाँ पर प्रकृति जो है शिक्षण केंद्र देखने को मिलता है। तो आइए चलते हैं अब हम लोग प्रकृति शिक्षण केंद्र घूमने के लिए अंदर। और यहाँ पर पूरा इसका मैप है, यहाँ पर पूरा जो है देखते मैप बना हुआ है। नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान, देखते हैं इसके इतिहास के बारे में यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है। भाई साहब इसके अंदर जैसे हम लोग आते हैं ना, यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलता है ये अद्भुत चीज़, हाथी दांत। भाई साहब हाथी दांत वैसे तो भाई साहब यहाँ पर सारी खालें भाई, ब्लैक बक की खाल, नर काले हिरन की खाल, और ऊपर है लद्दाखी बकरी की खाल, सांबर हिरन की सींग भाई साहब दे सकते हैं, चीतल हिरन की सींग। और यहाँ पर तो सबसे अद्भुत चीज़ है भाई, जैसे पैंथर का शावक, उसका जो बच्चा होता है एकदम छोटे में ऐसे होता है, जैसे 400 ग्राम के आसपास होता है जैसे। और सफ़ेद बाघ का शावक कुछ इस प्रकार से होता है, सफ़ेद बाघ का शावक, बाघ का शावक। भाई साहब इनको एक अलग ही केमिकल के पानी में रखा गया है। डॉल्फिन का सिर। तो भाई साहब इस तरह से हम लोग प्रकृति शिक्षण केंद्र को घूमते हैं। घूमने के बाद अब आ चुके हैं फिर से बाहर, और अब चलेंगे और भी चीज़ें देखने के लिए। भाई साहब अब हम लोग आ चुके हैं सांप देखने के लिए देखते, और काफ़ी अच्छा व्यवस्था कर रखा है भाई साहब। हीटर भी लगा हुआ है और पैरा पड़ा हुआ है यहाँ देखते, पराली जिसे कहते हैं, कम्बल भी पड़ा हुआ है जिसमें अपना ये आराम करते हैं। कितना मोटा सा बेटा, खतरनाक अजगर है यहाँ पर भाई। सांप वगैरह कुछ ज़्यादा और है नहीं, तो बस ऐसे थोड़ा बहुत देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद बढ़ते चल रहे हैं हम लोग आगे लगातार। यार भाई साहब ज़्यादा सांप वगैरह तो देखने को नहीं मिले, खाली अजगर ही अजगर देखने को मिल रहे हैं, क्या ही बताया जाए। और यहाँ पर क्या है, वहाँ पर भी अजगर बैठा हुआ है। तो हीटर के पास बढ़िया गरम गरम हवा ले रहे हैं, आराम से आराम फरमा रहे हैं। भाई साहब ये है सारस ऑडिटोरियम, भाई अभी नया नया ओपन में लगता है और बंद भी है। और बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। भाई साहब देखते हैं प्ले जोन पूरा जो है बना हुआ है, काफ़ी अच्छे जो है एक्टिविटी देखने को मिल जाती है बच्चों के लिए। सारा जो है बच्चों का ही है, तो बच्चों के लिए तो भी काफ़ी अच्छा ये पार्क हो सकता है।
और चिड़ियाघर तो आप लोग घूम ही सकते हैं पूरा। देखते पूरा जो है बच्चे ही बच्चे यहाँ पर चारों तरफ खेलते हुए नजर आ रहे हैं। भाई साहब परिजात वृक्ष देखते हैं, प्ले जोन जो बना हुआ है बच्चों का मैदान खेल वाला, तो वहीं पर पास में देखने को मिलता है हमें ये परिजात वृक्ष। देखते भाई साहब देखते हैं अब हम आ चुके हैं काला मृग देखने के लिए। और ये तमाम सारे भाई साहब हैं, बढ़िया सा धूप ले रहे हैं, आराम से आराम फरमा रहे हैं। और यहाँ पर हमने बारहसिंगा और उसके छोटे छोटे बच्चे भी देखने को मिल रहे हैं। देख सकते हैं तमाम सारे जाने दे। भाई साहब ये है पाढ़ा, देख सकते हैं। पाढ़ा नाम से आपने किस जानवर को देखा ये बताइए। ये है जानवर भाई पाढ़ा। आपके यहाँ लोकल में से क्या कहते हैं बताइए। भाई साहब ये रहा सामने बारहसिंगा देखते हैं, बढ़िया सा पानी का मज़ा लेते हुए और सामने बढ़िया धूप में बैठे हुए हैं। भाई साहब जस्ट इसी के सामने यहाँ पर चिंपैंजी देखते हैं, वो सामने बैठा हुआ है, मस्त से मजा खा रहा है। तो भाई साहब चिंपैंजी देखने को मिला। और चलिए बढ़ते और आगे। और जगह जगह पर ऐसे सिटिंग की व्यवस्था की गई है जहाँ पर हम लोग आराम से रुक सकते हैं। और जगह जगह पे जो ड्रम होते हैं उनका डस्टबिन बना रखा है ताकि ज़्यादा कचरा जो है बाहर ना फैले। और अभी हम आ चुके हैं शाह बंदर के पास। और भाई साहब यहाँ कहाँ पर है देखने को तो नहीं मिल रहा है, और है कहाँ आइए देखते हैं। शेर पूछ बंदर है भाई साहब, शेर पूछ बंदर वो रहा सामने। भाई साहब चीतल वो सामने वहाँ पर बैठे हुए हैं। चीतल तो बड़ी दूर है क्योंकि धूप वहाँ पर है, इसलिए वहाँ पर बैठे हुए हैं। और पूरा मैदान खाली पड़ा हुआ है। तो अपनी निगाहें खोजते हुए अलग अलग जानवरों को और साथ में आप सभी को दिखाते हुए, तो आप लोग भाई बताइए कि ये वीडियोस देखकर कैसा लग रहा है। अगर आपने अभी तक भाई साहब लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। भाई साहब बियर दोस्तों खतरनाक भाई, ये टहल रहा है, जॉगिंग कर रहा है भाई साहब, बड़ा ही खतरनाक है भाई। एक ये साइड रहा, एक वो वहाँ पर देखिए। भाई साहब देख तो ये है भालू, बढ़िया तगड़ी से जॉगिंग कर रहा है भाई। भाई साहब खतरनाक फिर से शेर देखने को मिला। भाई साहब वो रहा सामने, वो वहाँ जॉगिंग कर रहा है भाई। ये आराम कर रहे हैं भाई साहब यहाँ पे, ये रहे अंदर बढ़िया वाली नींद ले रहे हैं, ठंडी का भरपूर मज़ा ले रहे हैं। ये कड़ाके वाली नींद ले रहे हैं। और देखिए भीड़ लगी हुई है देखने के लिए। भाई साहब काला भालू देखते हैं, मस्त से बढ़िया आनंद भरा मज़ा ले रहा है धूप का, बढ़िया से बैठा। भाई साहब सामने देख पा रहे हो जैसे ख़त्म हो गया, वो ख़त्म नहीं हुआ, वो एकदम सतर्क एकदम बढ़िया बिंदास होकर सो रहा है, टेंशन फ्री हो गए। और एक यहाँ पेड़ के पास बिंदास। भाई साहब अब आ चुके हैं हवा सील के पास, देखते हैं रोजी पेलिकॉन, ये सामने बैठे हुए हैं। प्यारे प्यारे पक्षी हैं भाई साहब, देखने में बड़े ही प्यारे और खूबसूरत लग रहे हैं। तो इस तरह से हम लोग जो है घूमते जा रहे हैं लगातार भाई साहब अपने लखनऊ के चिड़ियाघर। तो आप सभी को देखकर कैसा लग रहा है बताइएगा ज़रूर। तो चलिए और बढ़ते हैं आगे। ये रहे एमू, ये खा रहा है पत्ती, देखते हो मस्त से दोस्तों से खा रहा है, बड़ा ही खतरनाक भाई है चोटे इसकी। ईमू भाई साहब वाइट लेपर्ड देख सकते हो, ये रहा सफ़ेद शेर जो कि आराम से बिंदास बिना किसी टेंशन के आराम से सो रहा है। उसे पता है कि हमारा भोजन समय समय मिल जाएगा, बेफिक्र होकर ऐसे आराम कर रहा है। तो भाई साहब यही है इनकी ज़िंदगी, टेंशन फ्री होकर के। और जैसे यहाँ पर इंडियन वॉफ यहाँ पर देखने को मिलता है। और आगे बढ़ते हुए यहाँ पर लकड़बग्घा देखने को मिलेगा भाई साहब। लकड़बग्घा कहाँ है भाई, यहाँ तो नहीं मिल रहा देखने को, हो सकता है अपने अंदर घुसा हो लकड़बग्घा। भाई साहब यहाँ पर इससे बंगाल का वाइट टाइगर है, वो बढ़िया आराम फरमा रहा है, देखते सामने बढ़िया सा बैठा हुआ है। ये सामने ये सोने रात जग रहा है। आइए चलते हैं और पास में देखते हैं। भाई साहब आप देख सकते हो
वो रहा सामने, बढ़िया बिंदास से होकर आराम से बैठा हुआ है। तो इस रास्ते से होते हम लोग यहाँ पर देखते हैं वाइट लेपर्ड, और अब इस साइड चलेंगे मगरमच्छ देखने के लिए, घड़ियाल। भाई साहब एक तो यहाँ पर अंदर खोली में बैठा हुआ है, वो रही उसकी खोली, देख पा रहे हो, और एक वो रहा। तो 3 लेपर्ड यहाँ पर वाइट कलर के आपको देखने को मिलेंगे। भाई साहब देख तो कैसे ताड़ रहे हैं। भाई साहब जैसे एक तो यहाँ पर पानी में बैठा हुआ है, एकदम शांत है, और इधर तो कई सारे ठोंग हैं जो इतना शांत बैठे हुए ना, लग ही नहीं रहा कि ये ओरिजिनल हैं, और वैसे कुछ है नहीं। ये भाई साहब एक मूवमेंट करते हुए दिखा। ये लोग पानी में चले गए अंदर मस्त से। भाई साहब वहाँ पर तो थे घड़ियाल, और अब आ चुके हैं मगरमच्छ के पास। वो मगरमच्छ नहीं थे, सॉरी, घड़ियाल थे, और ये रहे मगरमच्छ, एकदम शांत बढ़िया बैठे हुए रहते। कई ठो हैं, 1 2 3 4 5 6 ठो हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने लखनऊ का चिड़ियाघर पूरा घूम लिया है। तो आप सभी को वीडियो देखकर कैसा लगा कमेंट बताइएगा। मिलते हैं आपसे फिर से नए वीडियो के साथ। जय हिंद।